सादर नमन। आप सबका हार्दिक स्वागत है। क्या आप सबको मेरी आवाज़ आ रही है? क्या आप सबको मेरी आवाज़ आ रही है? कमेंट कर बताएं मुझे। मैं सपना नेगी एमसीएम किन्नौर मंच पर आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन करती हूँ। सबसे पहले मैं आदरणीय राम भगत नेगी जी और मुकेश जी का हार्दिक आभार व्यक्त करती हूँ, जिन्होंने आज मुझे आप सबके बीच काव्य पाठ करने का सुअवसर प्रदान किया। साथ ही मैं कवि संगम मंच परिवार के सभी सदस्यों का भी हृदय तल से आभार व्यक्त करती हूँ, जिनका स्नेह और सहयोग हमेशा मुझे मिलता रहा। अपना काव्य पाठ शुरू करने से पहले मैं अपना संक्षिप्त परिचय देती हूँ। मेरा नाम सपना नेगी है। मैं सांगला गांव की रहने वाली हूँ और पंजाब विश्वविद्यालय चंडीगढ़ से हिंदी में शोध कार्य कर रही हूँ। तो आइए शुरू करते हैं आज का काव्य पाठ मेरे साथ। जैसे कि मैंने अपने परिचय में बताया कि मैं सांगला की रहने वाली हूँ, तो आओ मैं अपने कविताओं के माध्यम से आपको किन्नौर के खूबसूरत वादियों की ओर लेके चलती हूँ। मेरी कविता का शीर्षक है किन्नौर। शहर के शोर भीड़ से कोसों दूर बसा जो हिमालय की गोद में, देवभूमि के नाम से जो जग में है विख्यात, देवभूमि के नाम से जो जग में है विख्यात, ऐसा मेरा प्यारा किन्नौर। मिट्टी की सौंधी खुशबू, फलों से लदे पेड़, खेतों में लहराती फसल, काम करते लोग, चहकते पंछी, जंगल भी जड़ी बूटियों से भरपूर, ऐसा मेरा प्यारा किन्नौर। दिखावे से दूर सादा जीवन जिनकी अभिलाषा, शांत स्वभाव इनकी पहचान, कड़ी मेहनत से ये नहीं डरते, पहाड़ को चूर कर रास्ता बना दें, ऐसे इनके जज्बात, ऐसा मेरा प्यारा किन्नौर। बड़ों का सम्मान छोटों को मिलता प्यार, बड़ों का सम्मान छोटों को मिलता प्यार, माता पिता की सेवा जहाँ समझा जाता परम धर्म, ऐसा मेरा प्यारा किन्नौर। यहाँ अकेलेपन का नामो निशान नहीं, सुख दुख में मिलता सबका साथ, झूठ फरेब से कोसों दूर अपनेपन का संगम यहाँ, ऐसा मेरा प्यारा किन्नौर। ईष्ट देव के रूप पूजे जाते पहाड़ नदी, गंगा सी पवित्र बहती नदियाँ यहाँ, ऐसा मेरा प्यारा किन्नौर। कल कल करती नदियाँ मीठे संगीत का आभास कराती, स्वच्छ हवा मन को करे प्रफुल्लित, ऐसा मेरा प्यारा किन्नौर। यहाँ न सोता कोई भूखा प्यासा, यहाँ न सोता कोई भूखा प्यासा, अतिथि देव पाता सम्मान, ऐसा मेरा प्यारा किन्नौर। बेटा बेटी में फ़र्क नहीं, बेटा बेटी में फ़र्क नहीं, मिलता समान अवसर, बेटा बेटी के जन्म पर मिलकर मनाते खुशियाँ यहाँ, ऐसा मेरा प्यारा किन्नौर। महादेव का निवास यहाँ, महादेव का निवास यहाँ, किन्नर कैलाश है उनका दाम, लगा रहता श्रद्धालुओं का आना जाना,
ऐसा मेरा प्यारा किन्नौर। गर्मियों में मखमली हरियाली, सर्दियों में बर्फ की चादर ओढ़े, यहाँ के पहाड़ सुंदरता को निहारने जिनकी दूर दूर से आते पथिक, ऐसा मेरा प्यारा किन्नौर। कविता की अंतिम पंक्तियाँ हैं। धर्मों का होता नहीं मनमुटाव, धर्मों का होता नहीं मनमुटाव, लौकिक धर्म का संगम यहाँ मिलता, पिरो दे एकता के सूत्र में, पिरो दे एकता के सूत्र में ऐसी संस्कृति, ऐसा मेरा प्यारा किन्नौर, ऐसा मेरा प्यारा किन्नौर। अब तक आपने किन्नौर के बारे में मेरी कविताओं के माध्यम से बहुत कुछ सुन लिया होगा। अब मैं कुछ पंक्तियाँ किन्नौर के सेब पे आप सबसे साझा करती हूँ। किन्नौरी सेब। किन्नौर की शान मुझसे, किन्नौर की शान मुझसे, मुझ में ही समाई बागवानों की जान, बच्चों जैसा रखा जाता मेरा ध्यान, बच्चों जैसा रखा जाता मेरा ध्यान, कड़ी मेहनत उनकी वजूद मेरा, कड़ी मेहनत उनकी वजूद मेरा, जड़ें मेरी इतनी फैले यहाँ, जहाँ तक नज़र डालो मैं ही नज़र आऊँ वहाँ, मेहनत के बाद साल भर फल मेरा पाए, मेहनत के बाद फल मेरा पाए, जो एक बार खाए मुझे खाने को दोबारा मन ललचाए उनका, खाने को दोबारा मन ललचाए उनका, खट्टा मीठा रसीला कई जातियाँ मेरी, सेहत से भरपूर रोज़ मुझे खाए, रोज़गार लोगों को मिलता मुझसे, बागवानों का राशन, शादी पार्टी आयोजन मेरी आस पर टिका, कड़ी मेहनत के बदले बढ़ देता खुशियाँ उनके जीवन में, देश परदेश की सैर करवाता, उत्सव त्योहारों में उनके चार चांद लगा देता, बाजार पर दबदबा मेरा है किन्नौर का सेब, किन्नौर का सेब, चिल्ला चिल्ला फड्डी वाले खींचते रहते खरीदारों का ध्यान, मेरी अलग पहचान, मेरी अलग पहचान मुझे बनाती सबसे खास। मेरी अगली कविता का शीर्षक है प्रेम। ये कविता मैं सभी माता पिता को समर्पित करती हूँ। माँ बाप का प्रेम जग में सबसे अनमोल, माँ बाप का प्रेम जग में सबसे अनमोल, बच्चों की छोटी छोटी खुशियों में ढूंढे जो अपनी खुशी, बच्चों की छोटी छोटी खुशियों में ढूंढे जो अपनी खुशी, उनकी खुशियों के लिए छोड़ दे जो अपनी सारी खुशियाँ, कभी बन जाते गुरु हमारे, कभी बन जाते दोस्त, अच्छे बुरे का पाठ सिखाते, अच्छे बुरे का पाठ सिखाते, दुनिया की बुरी नज़र से हमें बचाते, प्रेम का मतलब हमें सिखलाते, अपनेपन का एहसास करवाते, दूर रहने पर भी जो हरदम रहते पास हमारे, दूर रहने पर भी जो हरदम रहते पास हमारे, बिना कुछ बोले मन की बात समझ लेते, रिश्तों की मजबूती का राज हमें बतलाते, रिश्तों की मजबूती का राज हमें बतलाते, दर्द में देख हमें आंसू उनकी आँखों से बहे, बावजूद मुश्किल से लड़ना सिखाते, खुद को भूल ध्यान हमारा रखते, जल्दी हो जाऊं ठीक प्रार्थना ईश्वर से करते, देख ये त्याग प्रेम से साक्षात हम होते, समझ आता बिना प्रेम जीवन हमारा निरर्थक, जैसे बिन पानी मछली का जीवन, जैसे बिन पानी मछली का जीवन, स्वाद से ऊपर है प्रेम,
जीवन का आधार है प्रेम, नित नित बढ़ता ही जाए ऐसा स्पर्श प्रेम, सबसे करो प्रेम, ऐसा पाठ वह हमें सिखलाते। जीवन का अस्तित्व ही है जुड़ा प्रेम से, प्रेम से ही दिल सबका जीता जा सकता। जब आपके पास शेष कुछ नहीं बचता, ऐसे कठिन समय में जो आस जगा दे, ऐसे कठिन समय में जो आस जगा दे, ऐसा माँ बाप का अनमोल प्रेम। हम पढ़ लिख कर कुछ बन पाए, हम पढ़ लिख कर कुछ बन पाए, जीवन में ना खानी पड़े ठोकर, जीवन में ना खानी पड़े ठोकर, बस इतनी सी ख्वाहिश उनकी, ऐसा माँ बाप का प्रेम, ऐसा माँ बाप का प्रेम। आप सबके प्यारे प्यारे कमेंट्स के लिए आप सबका हार्दिक आभार। मेरी अगली कविता का शीर्षक है बेटियां। फूलों से सुंदर कलियों से नाजुक, फूलों से सुंदर कलियों से नाजुक, चुलबुली नटखट, चुलबुली नटखट, घर की रौनक होती है बेटियां, घर की रौनक होती है बेटियां, घर का काम अकेले माँ को करते देख, कब खुद भी हाथ बटाना सीख ले, बाप नहीं पाती माँ भी ऐसी होती है बेटियां। सब त्योहार फीके पड़ जाए बिना उनके, सब त्योहार फीके पड़ जाए बिना उनके, फीके में भी जो चार चांद लगा दे, फीके में भी जो चार चांद लगा दे, जिनकी खुशबू से पूरा घर महक जाए, ऐसे होती है बेटियां। माँ बाप की थकान देख चुटकी बजा कर दे गायब उनकी थकान, माँ बाप की थकान देख चुटकी बजा कर गायब कर दे उनकी थकान, ऐसी होती है बेटियां। अपनों के लिए त्याग दे अपने सपने, अपनों के लिए त्याग दे अपने सपने, मुश्किल राहें चाहे जितनी हो, मुश्किल राहें चाहे जितनी हो, संघर्ष से नहीं घबराती, ऐसी होती है बेटियां। कभी माँ बाप की दादी माँ बन, कभी माँ बाप की दादी माँ बन, हुक्म उन पर चलाती और हर सुख दुख में सहारा बनती, ऐसी होती है बेटियां। खुद चुप रोकर, खुद चुप रोकर सबके लबों पर खुशियाँ बिखेर दे, खुद चुप होकर सबके लबों पर खुशियाँ बिखेर दे, ऐसे होती है बेटियां। मेरी अगली कविता का शीर्षक है बड़ों का सम्मान। बड़े खुशनसीब होते हैं वे लोग, बड़े खुशनसीब होते हैं वे लोग, जिनके सिर पर आशीर्वाद होता है बड़े बूढ़ों का, जिनकी छाँव के नीचे रहकर उनके क्षमा करें, जिनकी छाँव के नीचे रहकर उनके तजुर्बे का ज्ञान थोड़ा हम भी पा लेते हैं। जीवन में कैसा भी आए मुश्किल, जीवन में कैसा भी आए मुश्किल, डगमगाने नहीं देते वे हमें। बन हिम्मत हमारी, बन हिम्मत हमारी, मुश्किलों का सामना करना हमें सिखलाते। ज्ञान का विशाल भंडार, ज्ञान का विशाल भंडार छिपा होता है उनके अंदर, हर दिन नए नए ज्ञान से करवाते हुए हमें अवगत। जीवन में जिन्होंने अपना ख्याल छोड़, जीवन में जिन्होंने अपना ख्याल छोड़ हमारा रखा ध्यान, उनके लिए कुछ कर गुजरे,
जिससे बुढ़ापा लगे ना उन्हें बोझ। परिवार संग रहते भी खुद को ना समझे अकेला, आंखों से कभी टपके ना आंसू, हमेशा उनके लबों पर बनी रही मुस्कान। बस इतनी सी कोशिश, बस इतनी सी कोशिश है हम सबको करना। परिवार में वही आदर सम्मान मान प्यार मिले जिनके हैं वे हकदार। जीवन भर के उनके त्याग के आगे, जीवन भर के उनके त्याग के आगे हमारा फ़र्ज़ है बहुत छोटा, हमारा फ़र्ज़ है बहुत छोटा। हम सबको इस फ़र्ज़ को है निभाना। आने वाली पीढ़ी के लिए, आने वाली पीढ़ी के लिए संदेश हमें छोड़ जाना है। बिना उनके घर का आंगन ही नहीं, हमारा जीवन भी है सोना। बिना उनके घर का आंगन ही नहीं, हमारा जीवन भी है सोना। रिश्तों की मजबूत गांठ उन्हीं से, सदा उनकी करे इज्जत, यही बात उन्हें भी बतलाना है। सदा उनकी करे इज्जत, ये बात उन्हें भी बतलाना है। आप सबके प्यारे प्यारे कमेंट्स के लिए आप सबका हार्दिक आभार। मेरी अगली कविता का शीर्षक है बाल मजदूरी। इस पे मैं कुछ चंद शब्द कहना चाहूँगी। पहले, हम किन्नौर वासी बहुत खुश नसीब हैं कि हमें बाल मजदूरी का सामना नहीं करना पड़ता, वरना शहरों में तो हमें कई ऐसे उदाहरण देखने को मिलते हैं सड़कों पे, होटल में, कि जहाँ पे बच्चे बाल मजदूरी कर रहे होते हैं। उनके कई सपने होते हैं पढ़ने का, लेकिन वो कर नहीं पाते कुछ मजबूरियों के कारण। तो उनके इसी दर्द को मैंने अपने कविता के माध्यम से प्रस्तुत कर रही हूँ मैं आप सबके समक्ष। कविता की पंक्तियाँ कुछ इस प्रकार है। आओ मिलकर हम सब, आओ मिलकर हम सब सुंदर भारत का निर्माण करो। आओ मिलकर हम सब सुंदर भारत का निर्माण करें। किसी बच्चे का दामन ना छूटे अपने बचपन से, रोंदे ना कोई उनके सपनों को, रोंदे ना कोई उनके सपनों को, बाल श्रम के गन से, कोई छीने ना इनसे इनका बोलापन। फिर ना कोई छोटू मजबूर हो दुकान पर दिन रात काम करता दिखे। कड़कड़ाती ठंड में कांपते हाथों से, कड़कड़ाती ठंड में कांपते हाथों से लोगों को चाय बांटता मिले। ऐसी ही कहानी, ऐसी ही कहानी गुड्डी की भी होगी। गुड्डों से खेलने की उम्र में दूसरों के यहाँ झाड़ू पोछा करना होता होगा। दिल उसका भी पसीजता होगा, दिल उसका भी पसीजता होगा। ज़रा ज़रा सी बात पर रोज़ मार वो खाती होगी। चंदू की भी यही कहानी होगी, चंदू की भी यही कहानी होगी। पढ़ने लिखने की बजाय सड़कों पे पेन किताब बेचता फिरेगा। यकीनन मन उसका भी करता होगा, यकीनन मन उसका भी करता होगा। वो भी कागज़ पर कुछ अपनी मन की लिखे, वो भी कागज़ पर कुछ अपनी मन की लिखे। पर भूखा जिस्म लिखना भूल, पर भूखा जिस्म लिखना भूल, काम पर फिर लग जाता होगा। आओ सब संकल्प करो, आओ सब संकल्प करें, अब संकल्प करें। मिटाए देश से बाल श्रम को, थाम कर इनका हाथ, इनका सहारा हम बने। थाम कर इनका हाथ, इनका सहारा हम बने। देश में ऐसा माहौल बनाएं, देश में ऐसा माहौल बनाएं। बचपन हो खुशहाल, शिक्षा पर सबका अधिकार। ऐसे प्यारे भारत का ध्यान करें,
आओ मिलकर हम सब सुंदर भारत का निर्माण करें। आओ मिलकर हम सब सुंदर भारत का निर्माण करें। मेरी अगली कविता का शीर्षक है बचपन। कितना प्यारा होता बचपन हमारा, कितना प्यारा होता बचपन हमारा। ना किसी बात की फिक्र हमें, ना किसी से डर हमें, ना कोई टेंशन। जो जी में आए करते, जिसे करने का मन ना हो उससे कोसों दूर भागते, जिसे करने का मन ना हो उससे कोसों दूर भागते। पापा की परी कहलाती, पापा की परी कहलाती, माँ की गुड़िया होती, बहन की चुटकी। दादा दादी की आंखों का तारा, दादा दादी के आंखों का तारा। जब पापा पूछते सबसे प्यारा कौन, जब पापा पूछते सबसे प्यारा कौन, तो पापा की साइड हो जाती, तो पापा की साइड हो जाती। जब यही सवाल माँ करती, माँ के आंचल से लिपट जाती और कहती, माँ के आंचल से लिपट जाती और कहती, सबसे प्यारी आप। माँ जिसे करने से मना करे, माँ जिसे करने से मना करे, वही करने को मन आए। और पकड़े जाने पर, और पकड़े जाने पर दीदी को आगे कर खुद पीछे छिप जाती। मन करता तो पढ़ती, वरना ना पढ़ने के 100 बहाने बनाती। अपना काम दीदी से करवाती, अपना काम दीदी से करवाती और खुद छोटी होने का फ़ायदा उठाती। सबसे अपनी बात मनवाती, सबसे अपनी बात मनवाती। छोटी छोटी बातों पर रूठ जाती, फिर पल भर में ही मान जाती। सखियों संग मिलकर शोर से घर सिर पर उठा लेती। तब ना भूख लगती थी ना प्यास, तब ना भूख लगती थी ना प्यास। खेल में सब कुछ भूल जाती, खेल में सब कुछ भूल जाती। वो बारिश में भीगना, कागज की किश्तियों से खेलना, आकाश में उड़ते पंछियों को देख खुद भी हाथ फैलाकर उनकी नकल करना, खुद भी उनकी नकल करना। माँ का अरबी को आलू बतलाकर खिलाना, सेवियों को मैगी बताना, लड्डू के नाम पर उसमें ड्राई फ्रूट्स छिपाना। ठंड में आइसक्रीम की जिद करने पर, ठंड में आइसक्रीम की जिद करने पर पापा से बचाकर वह हमें खिलाना। छुट्टियों में नानी के घर जाने की खबर से, छुट्टियों में नानी के घर जाने की खबर से मन आतुर होना। माँ के डांटने पर, माँ के डांटने पर उनकी शिकायत नानी से करना। नानी जब माँ को डांटती तो, नानी जब माँ को डांटती तो उन्हें डांटते देख खुद मंद मंद मुस्कुराती। बीमार होने पर, बीमार होने पर कड़वी दवा पहले दीदी को पिलाने की जिद करती। बीमार होने पर कड़वी दवा पहले दीदी को पिलाने की जिद करती। बीमार ना होने पर भी उन्हें कड़वी दवा पिलाकर टॉर्चर करती। बीमार ना होने पर भी उन्हें कड़वी दवा पिलाकर टॉर्चर करती। काश लौट आता, काश लौट आता प्यारा बचपन मेरा, काश लौट आता प्यारा बचपन मेरा, मेरा बचपन। मेरी अगली कविता का शीर्षक है किसान। अन्नदाता खुद होकर, अन्नदाता खुद होकर पानी पीकर भूख मिटाए।
जग को भूखा न सोने दे, अन्नदाता किसान का है। आंधी हो चाहे तूफान, आंधी हो चाहे तूफान, चिलमिलाती धूप हो, ठंड से निकलती जान। मेहनत से नहीं घबराते, मेहनत से नहीं घबराते, करते फसलों की देखभाल, प्यारी संतान समान। दुनिया न सोए भूखी, दुनिया न सोए भूखी, उनके लिए ना जाने गुजारते कितनी ही रातें बिना सोए। उसके लिए ना जाने कितनी ही रातें गुजारते बिना सोए। परिवार से पहले, परिवार से पहले देश की चिंता इन्हें छोए। कहने को तो संविधान हमारा सबसे प्यारा, कहने को तो संविधान हमारा सबसे प्यारा, सबको मिलता समान अधिकार इसके द्वारा। आज क्यों किसान हमारा, आज क्यों किसान हमारा सड़कों पर उतरा सारा, फिर भी उन्हें न्याय, फिर भी उन्हें न्याय नहीं मिल पा रहा। कब जीतेगा वो, कब जीतेगा वो जो कभी न हारा। मेरी अगली कविता का शीर्षक है सोच बदलो। आगे निकलने की होड़ छोड़, आगे निकलने की होड़ छोड़, मिलकर कदम बढ़ाओ। बदलो ना रास्ता मुश्किल में देख, बदलो ना रास्ता मुश्किल में देख। बन दुख में साथी, दूसरों की हिम्मत बढ़ाओ। घर बाहर बहू बेटी, घर बाहर बहू बेटी, महसूस सुरक्षित करे। हो न शोषण, मिले समान, ऐसा तुम संसार बसाओ। हो न कन्या भ्रूण हत्या, केवल पढ़ाओ नहीं उसे, केवल पढ़ाओ नहीं उसे। सपनों की उड़ान की आज़ादी दिलाओ, सपनों की उड़ान की आज़ादी दिलाओ। भ्रष्टाचार अत्याचार का मिटे निशान, भाईचारे की रीति हो, ऐसा प्रेम का तुम संसार रचाओ, ऐसा प्रेम का तुम संसार रचाओ। सबको मिले न्याय, सबको मिले न्याय, ठोकर ना खाए आम जन दर दर की, ऐसा न्याय तंत्र बनाओ, ऐसा न्याय तंत्र बनाओ। सबको मिले रोजगार, सबको मिले रोजगार, भूखा ना सोए कोई मजबूर, भूखा न सोए कोई मजबूर। सिर पे सबके हो छत, सिर पर सबके हो छत, बेसहारा को सहारा मिले, बेसहारा को सहारा मिले। सम्मान बड़ों का हो, सम्मान बड़ों का हो, दुश्मन भी बढ़ाए दोस्ती का हाथ, दुश्मन भी बढ़ाए दोस्ती का हाथ। ऐसी दुनिया का निर्माण कराओ, ऐसी दुनिया का निर्माण कराओ। मेरी अगली कविता का शीर्षक है करते जो खुद पर विश्वास। करते जो खुद पे विश्वास, करते जो खुद पे विश्वास, रचते वे ही नया इतिहास। बिना फल की इच्छा करे, बिना फल की इच्छा करे, कर्मों पे हो अटल विश्वास। धरती ही नहीं अंबर छू लेने का, धरती ही नहीं अंबर छू लेने का, जिनके मन में बुलंद एहसास, रचते वे ही नया इतिहास। छोड़ उम्मीद दूसरों से, छोड़ उम्मीद दूसरों से, रखते खुद पे अटल विश्वास, रखते खुद पे अटल विश्वास। नहीं रुकते किसी के कहने पर, नहीं रुकते किसी के कहने पर, डराता नहीं उन्हें कोई उपहास, डराता नहीं उन्हें कोई उपहास। कर अपने पर विश्वास, कर अपने पर विश्वास, राह में मिले चाहे फूल चाहे कांटे,
राह में मिले चाहे फूल चाहे कांटे, बिना रुके बिना थके, बिना रुके बिना थके, लक्ष्य पथ पर बस आगे ही बढ़ने की बात, बस आगे ही बढ़ने की बात, रचते हुए ही नया इतिहास, रचते हुए ही नया इतिहास। देख दूसरों को संकट में, देख दूसरों को संकट में, सहारा जो उनका बनते, देख दूसरों को संकट में, सहारा जो उनका बनते, भूखा रहकर खुद, भूखा रहकर खुद, भूख दूसरों की मिटाते, खुद से पहले, खुद से पहले देश की चिंता बताते, खुद से पहले देश की चिंता बताते, मातृभूमि की रक्षा, मातृभूमि की रक्षा करने को जो रहते हरदम तत्पर, मातृभूमि की रक्षा करने को जो हरदम रहते तत्पर, खास रचते हुए ही नया इतिहास। लालच नहीं जिनके मन में कुछ भी, लालच नहीं जिनके मन में कुछ भी, झोपड़ी में रहकर भी, झोपड़ी में रहकर भी महल समान सुख का जीवन बिताते, झोपड़ी में रहकर भी महल समान जीवन बिताते, कर्मों पर कर विश्वास, कर्मों पर कर विश्वास, जो अडिग रहे उनका ही फैला प्रकाश, उनका ही फैला प्रकाश, रचते हुए ही नया इतिहास, रचते हुए ही नया इतिहास। मेरी अगली कविता का शीर्षक है मुश्किल। चेहरे पे पर्दा लिए, चेहरे पे पर्दा लिए, घूमने वालों की इस भीड़ में, चेहरे पे पर्दा लिए, घूमने वालों की इस भीड़ में, सच्चा कौन कौन फरेबी पहचानना है मुश्किल। स्वार्थ के लिए, स्वार्थ के लिए अपनेपन का दावा करके, स्वार्थ पूरा होते ही ठोकर मारकर हमें ही गिराने वालों को पहचानना है मुश्किल। हमारी तरफ मुसीबत आती देख, हमारी तरफ मुसीबत आती देख, रास्ता बदल ले ऐसे लोगों को पहचानना है मुश्किल। कामयाबी पर वाहवाही, कामयाबी पर वाहवाही, और नाकाम होते ही, और नाकाम होते ही पल भर में दामन छोड़ दे ऐसे लोगों को पहचानना है मुश्किल। हैवानियत की हदें पार कर, हैवानियत की हदें पार कर, नीचा दिखाने का हमें हर तरफ प्रयत्न करने वालों को पहचानना है मुश्किल। गिरगिट से भी बढ़कर, गिरगिट से भी बढ़कर जो कदम कदम पर अपना रंग बदले, गिरगिट से भी बढ़कर जो कदम कदम पर अपना रंग बदले, ऐसे लोगों को पहचानना है मुश्किल, ऐसे लोगों को पहचानना है मुश्किल। अब कुछ कविताएं नारी शक्ति पर मैं आप सबके सामने प्रस्तुत करती हूँ। रतन मंजरी, मेरी कविता का शीर्षक है रतन मंजरी। किन्नौर की बेटी, किन्नौर की बेटी नारी शक्ति की मिसाल, किन्नौर की बेटी नारी शक्ति की मिसाल, रतन मंजरी जिनका नाम, कर्नल प्रभुलाल नेगी के घर हुआ जन्म। 21 बसंत की आयु में छेड़ा, 21 बसंत की आयु में छेड़ा, बेटियों को पैतृक संपत्ति अधिकार दिलाने का आंदोलन, बेटियों को मिले समान अधिकार, बेटियों को मिले समान अधिकार, लड़ी उनके आत्मसम्मान की लड़ाई, लड़ी उनके आत्मसम्मान की लड़ाई, तन मन अर्पित, तन मन अर्पित कर दिया पूरा जीवन। एक बार जो कदम बढ़ाया,
एक बार जो कदम बढ़ाया, मुड़कर ना देखा कभी पीछे। 35 वर्ष की संघर्ष गाथा, 35 वर्ष की संघर्ष गाथा, फिर भी मजबूत इरादे अब तक। निकल पड़े अकेले ही, निकल पड़े अकेले ही इस लड़ाई में, बना लिया जीवन का लक्ष्य। निकल पड़े अकेले ही इस लड़ाई में, बना लिया जीवन का लक्ष्य। होकर उनसे प्रेरित, होकर उनसे प्रेरित, कई महिलाओं ने कदम है बढ़ाया, कई महिलाओं ने कदम है बढ़ाया। हो उनका देह पूरा प्यारा, हो उनका देह पूरा प्यारा। मिले बेटी को आत्म सम्मान, मिले बेटी को आत्म सम्मान। हर नारी का यही सपना, हर नारी का यही सपना, यही नार्या। मेरी अगली कविता का शीर्षक है किंकरी देवी। ना तो वह शिक्षित, ना तो वह शिक्षित, नहीं कानून का ज्ञान। बेहद आम सी औरत, बेहद आम सी औरत। हिमाचल में था आशियाना उनका, हिमाचल में था आशियाना उनका। किंकरी देवी था जिनका नाम, किंकरी देवी था जिनका नाम। पहाड़ों से बेहद लगाव, पहाड़ों से बेहद लगाव। खनन माफिया से बचाने पहाड़, खनन माफिया से बचाने पहाड़। अकेले ही विरुद्ध खड़ी हो गई उनके। डराया गया धमकी भी मिली, डराया गया धमकी भी मिली। फिर भी अजब निडर थी, फिर भी अजब निडर थी। जान की परवाह किए बिना, जान की परवाह किए बिना डटी रहे अपने लक्ष्य पर। आखिर वो समय आया, आखिर वो समय आया। सपना हुआ पूरा, सपना हुआ पूरा। अधिकार मिला, खनन माफिया का मिटा कारोबार, खनन माफिया का मिटा कारोबार। जाते जाते लोगों को, जाते जाते लोगों को पर्यावरण का महत्व सिखा दिया। जाते जाते लोगों को पर्यावरण का महत्व सिखा दिया। नई पीढ़ी को दिए कई ऐसे उपहार, नई पीढ़ी को दिए कई ऐसे उपहार। ऐसी नारी शक्ति को नमन, ऐसी नारी शक्ति को नमन, शत शत नमन। आप सबके प्यारे प्यारे कमेंट्स के लिए आप सबका हार्दिक आभार। आप सब ने समय निकालकर जो मुझे सुना उसके लिए आप सबका हार्दिक आभार। आज का हमारा सफ़र यही ख़त्म होता है। धन्यवाद। शुभ रात्रि।